नैस साहब ने एक बड़ी भारी बात कही कि खांसी ठीक करना बड़ा मुश्किल है। जो होम्योपैथ खांसी को ठीक कर ले, ठीक करने का मतलब पैलिएशन से नहीं है, सप्रेशन से नहीं है, इरेडिकेशन से है, एनिहिलेशन से एक दोबारा ना आए और मरीज कहे हमको 10 साल पहले हुआ था। एक बैंक के ऑफिसर आते हैं, वो कहते हैं कि समथिंग पहले भी आपका इलाज किया था, लेकिन मेरे बच्चे की खांसी आप नहीं ठीक है। फिर आपके गुरु के पास गया मैं, वो भी नहीं ठीक कर पाए। फिर आपके पास लौट के दोबारा आया, बहुत बोलते रहते हैं कॉलेज में आप, तो फिर भी आप नहीं ठीक कर पाए। तो कब तक मैं ये एंटी जो भी दवाइयां होती हैं हम एंटी एलर्जिक देते रहेंगे, ब्रांकोडायलेटर देते रहेंगे, ये करेंगे वो करेंगे, कब तक? एक खुराक ये एक खुराक है, वो तो हो जाता, कई साल बीत गए। मैं आपको 6 महीने बाद घूम के आया हूं ये कहने के लिए कि गड़बड़ी होम्योपैथिक की नहीं है। मैं होम्योपैथिक फैमिली बिलोंग करता हूं। आपकी है, आप सुपरफिशियल प्रिस्क्रिप्शन करते हैं, हमें बड़ा बुरा लगा। बोले मैं आया हूं, कल रात में मैंने देखा कि मेरा लड़का 2 बजे के बाद अपने कमरे में, यंग बड़ा सा लड़का, और वो खांस रहा, उठ के बैठा है, कभी आगे कभी पीछे, कभी आगे कभी पीछे। तुमने सोचा, खिड़की से देखा अपने कमरे से कि रात भर मेरा बच्चा परेशान था। तो ऐसे बैठा रहेगा रात भर तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। एक फादर से पूछो क्या गुजरती उस पर। थोड़ा मेहनत करो, आज दवाई लेने नहीं आया हूं, फिर देखना। मैं ढूंढते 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 जब मैं गया तो 765 पेज पे हमको मिला केंट की रिपोर्टरी में। केंट की रिपोर्टरी में पेज नंबर 765 में मिला कि रॉकिंग, राइट पेज में, कि रॉकिंग फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड, फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड, पेशेंट हैज टू सिट, एलेंस के नोट, बैठना पड़ेगा। रोगी उठ गया बिस्तर से और बैठा ही नहीं है, सामने झुक रहा है और फिर पीछे रॉकिंग फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड, फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड, और समय 2 to 4 AM। एक मेडिसिन मिली और वो थी कैलिकार्ब। कैलिकार्ब को देने के बाद फिर दोबारा उसको कोई तकलीफ नहीं हुई। कैलिकार्ब की प्रूविंग में बहुत से सिम्टम्स हैं, परंतु एक इडियोसिंक्रेटिक प्रूवर होता है कि वो हेल्दी प्रूवर है, परंतु सी आर ही इज सेंसिटिव टू वन पर्टिकुलर सर्कमस्टेंसेस। एक चीज के लिए वो दूसरे हेल्दी प्रूवर नहीं दे पाते। तो एक ब्रिटिश लेडी ने ये सिम्टम दिया था 2 AM to 4 AM के बीच का मोडिलिटी, दूसरे प्रूवर ये नहीं दे पाए थे। ऐसे पेल्दी प्रूवर को इडियोसिंक्रेटिक प्रूवर कहते हैं। परंतु ये मोडिलिटी सिंगल मेडिसिन 765 पेज पे राइट साइड में नीचे से एस्थमा में रॉक। तो इंडिविजुअलाइजेशन जब तक नहीं करेंगे, मोडिलिटी जब तक नहीं देखेंगे, कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम नहीं देखेंगे, तब तक हम कैसे देंगे। अतः वो कैलिकार्ब उसको काम की थी। और सेकंड पेज 5th पैराग्राफ एलेंस की नोट में देखिए तो ट्रू पिक्चर आपको मिल जाएगा। कैलिकार्ब के सेकंड पेज में पैराग्राफ 5th में आपको ट्रू पिक्चर मिल जाएगा रॉक का। मस्ट सिट, हैज टू सिट ऑन द बेड and must move forward and backward.
forward and backward. This rare italic letter symptom, पेज 2, पैरा 5, कहाँ से ढूंढा? केंट की रिपोर्टरी से, पेज 765 पे, राइट पेज। अतः जब फॉरवर्ड की बात होती है कि बैठे कुर्सी पे, बेड पे बैठ जाए और हैज टू बेंड फॉरवर्ड, और थोड़ा सा पानी पी ले, ये सिम्टम फियर ऑफ सफोकेशन आर्सेनिक के हैं। परंतु अगर हीपर सल्फ में देखेंगे तो बिस्तर पे रात में खांसी बढ़ेगी एंड ही हैज टू बेंड हिमसेल्फ बैकवर्ड, रिलीव्ड बाय बेंडिंग बैकवर्ड, तब हीपर सल्फ का है। लेकिन जब दोनों होंगे, फॉरवर्ड बैकवर्ड, फॉरवर्ड रॉकिंग, फॉरवर्ड बैकवर्ड, देन कैलिकार्ब का होगा। अच्छा, इसी बीच में एक और याद आ गए, और वो हैं एर्थ लाइन है हमारे कैनेबिस सटाइवा में। वो एस्थमा का एस्थमेटिक पेशेंट, उसको रिलीफ मिलेगा जब वो खड़ा हो जाएगा। खांसते हुए, सांस करते हुए जब खड़ा हो गया, भाई लेट जाओ, बैठ जाओ, रात का समय नहीं, स्टैंडिंग पोजीशन मस्ट हैज टू स्टैंड इन स्टैंडिंग पोजीशन में, तब उसको मिलता है। ये कैनेबिस सटाइवा का है। अतः कौन मेडिसिन कहाँ पर काम कर रही है, उसकी इंडिविजुअलाइजेशन, उसकी इंडिविजुअलिटी, उसकी पिक्युलरिटी, उसकी मॉडलिटी, उसका टाइम फैक्टर, उसकी लाइकिंग, उसकी डिसलाइकिंग आदि आदि को कंसीडर करके हम इंडिविजुअलाइज करते हैं केस को। और वो सिम्टम कैपेबल, जो सिलेक्टेड मेडिसिन है, मस्ट बी कैपेबल टू प्रोड्यूस द आइडेंटिकल सिम्टम। मिलिट्री अमेरिका में सब कुछ भरा पड़ा। ये होम्योपैथी की अपनी विशेषता होती है।